कि बच्चे को रोजाना एक घंटे के लिए मां से मिलवाया जाए जगह और वक्त का तयन अदालत फ्री कैन पर छोड़ती बेहतर होता मुलाकात के लिए अगर आप लोग अपने वकील का दफ्तर मुंतब करते लेकिन खैर ग्यारह से बारह बजे तक मेरा अपना टाइम होता है वही बेहतर होगा थैंक यू वेरी मच सर मैं बच्चे को लेकर आता हूँ शुक्रिया Mama. आप यहाँ क्यों बैठे हैं घर चले ना स्कूल में आजकल छुट्टी है स्कूल का काम कौन करवाता मास्टर जी आ जाते हैं बेटा बाजार जाएगा क्या खाएगा आइसक्रीम हम ढेर सारी किताबें भी लेके देंगे हम्म <laughs> इतना ज्यादा प्यार अच्छा नहीं होता यही तो जिंदगी है बच्चे की माँ और बाप दोनों तो का प्यार आ, मगर इतना जितनी बाप हो ना पैमानों में नापते हो प्यार को माँ का सीना समंदर है लेकिन फिर भी प्यासी रहती है बचाने ज्यादा प्यार से डर लगता है मुझे अरे पुलिस मैन और डर इसमें <laughs> दरअसल जिंदगी इतनी नापायदार है मौत का खौफ नहीं है, ऐसा है जैसे कि पता नहीं क्या होगा अगर हम में से एक कम हो जाए तो मत सोचो पहलू। ये जो लम्हा तुम्हारी और मेरी मुट्ठी में एक साथ बंद है ना ये जुगनू है तुम्हारे लिए मेरे लिए मैं इस लम्हे को सूरज देखना चाहती हूँ तारीख करना नहीं चाहती लेकिन मैं इस जुगनू लम्हे से पूरा हज उठाना चाहती चलो खुश हो जाओ हुँ? पता नहीं क्या बात है, ज़्यादा खुशी मुझे खुशी में मौत ही आ जाती अरे इस वक्त मौत दरम्यान में कहा से आ गई चलो उठो चलो कहा? आज लंबी ड्राइव करके आते हैं। ठीक है लंबी ड्राइव चलो चलो सहमत तो बहुत ही बेहद सारे जख्म हरे कर दिए मेरे कल इसी वक्त हो गए हमारा तो कभी झगड़ा ना हुआ था शायद हुआ ही मगर इस तरह जहां ज्यादा है झगड़ा तो हो गया देर सवेर से शुरू हुआ और नौबत कहां तक आ पहुंची लाख देर से आया मैं सुमा कब लड़ती थी मुझे इसमा, इसमा। रश्मा सॉरी मेरी आंख लग गई थी माजरत तो मुझे करनी चाहिए दरअसल आज एक बहुत बड़ा स्मगलर पकड़ा है हमने अच्छा किस्सा बाद में पहले खाना बड़ी सख्त भूख लगी हाँ खाना ला। लो तूने क्यों नहीं खाया अच्छा तुम्हारे बगैर कैसे खा लेती मेरा ख्याल है कि तुम्हें ऐसी हालत में खा लेना चाहिए हाँ अकेले में खाऊं तो यूं लगता है खाना नहीं दवा खा रही बिल्कुल बेमजा चलो लो हाँ। फरीस हो गया हम्म सुबह स्कूल भी तो जाना था उसे लेकिन स्कूल तो बंद है आदत बिगाड़ दू उसकी डिसिप्लिन सीख चुका है वो आखिर तो एक दिन मैं स्कूल खुली नहीं है ना? हम्म, बिल्कुल सच कहा तुम हूँ। डिस्प्लेन। हम्म, रोज़ कुमार रहता आज तो रोच्चमली अगर वो तो यूं मुस्कुराकर इस्तकबाल करती, सारी थकन, सारी गोहट धुल जाती थी। ये लोग मर क्यों जाते हैं? दस्तूर है कुदरत का आज से नहीं अदर से अच्छे और बुरो के लिए एक अच्छा और बुरा कोई पैदा नहीं होता सब बराबर की सलाहियतें लेकर पैदा होते हैं मगर अमाल इंसान को अच्छा और बुरा बना देते हैं कैसी दुनिया है हाँ। जिंदगी इसी तरह गुजर जाएगी जी आखिर में थक जाओगे तुम थक जाओगे ये थक जाए मैं थक उसकी तबीयत ठीक नहीं थी, वो बाहर निकल गया? वो मर भी सकता है तुम लोग छोटे दिल शुक्र कम सर खुदा ने तुम्हें घर दिया बच्चा दिया एक दूसरे का साथी फिर ये क्या खेल खेल रहे हो तुम लोग वो है जो तरसता है वहां के लिए कौन सा मेरा मेरा बच्चा उसे छोड़कर चली गई रस्मा की मौत के बाद लाख कोशिश के बावजूद मैं उसे वो मोहब्बत वो लम्स नहीं दे सका जिसमें ममता की महक क्या उसे प्यार नहीं प्यार प्यारी तो करता हूं प्यार मोहब्बत हरारत उदास दिल सभी कुछ उसी के लिए तो है जिंदगी तज दी है मैंने उसके लिए लेकिन इसके बावजूद मैं उसे वो मोहब्बत नहीं दे सका मां की मोहब्बत और ना दे सकता कैसे दे सकता बच्चा किधर है लाओ सुबह घर से निकल गया था जी अब तक नहीं मिला मैं आपके पास आने ही वाला था सच सच बता दो वरना वो सजा दूंगा कि याद करोगे तुम मैं सच कह रहा हूं मुझे यकीन है कि वो मिल जाएगा। किधर गया क्या कर दिया चला। अच्छा हो गया जब ये बच्चा तुम दोनों को किसी बंधन में नहीं बांध सका तो तबाही के जहर से बेहतर है कि वो गुम हो जाए कुदरत ने कुदरत ने इंतकाम लिया तुमसे छीन लिया उसे चला गया वो तुम लोगों को छोड़कर क्या क्या तलाश करो क्या आइए बहुत कोशिश की नहीं मिला वो आ, मैंने सारे शहर की नाकेबंदी करवा दी है खुदा खैर करें बच्चे स्मगल भी हो ये। आप पूरी कोशिश कीजिए थैंक यू अगर आप दिलचस्पी ले तो मेरा ख्याल है कि वो मैं आपसे ज्यादा दिलचस्पी ले रहा हूं ये मेरा फर्ज है और मैं इसे पूरा करूंगा मैं खुद तलाश करने जा रहा हूं शहर छान मारा है हम दोनों ने आइए मिलकर देखते हैं अभी आइए ये मेरा घर है मैं अपने बच्चे फरीद से नहीं जी बेहतर सब तुम्हारी वजह से तुम्हारी वजह से तुमसे बच्चे की हिफाजत भी ना हो सकी बेटा परू मेरे पास बस यही एक रास्ता था कितनी ताजा हवाई है 那或许。<music> <music>